अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है वकार अली और मैं आपको वेलकम करता हूँ बजीज प्लांट में। और साथ ही साथ उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने बजीज का बहुत अच्छी तरह ख्याल रख रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं काफ़ी टाइम बाद ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स चल रहे थे। मैंने आपको बताया था मैं खुद डीवीएम का स्टूडेंट हूँ, डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन स्टूडेंट हूँ मैं, फोर्थ ईयर का। अभी हमारे फोर्थ ईयर के एग्ज़ाम्स चल रहे थे, इस वजह से मैं तकरीबन 1 महीने से बिज़ी था अपने एग्ज़ाम्स में। और मैं आज आया हूँ अपने गांव शिकारपुर। सो मैंने सोचा कि काफ़ी टाइम हो गया है, एक न्यू वीडियो बना दूँ आपके लिए, ठीक है। सो आज का जो मेरा टॉपिक है वो इनकी समर डाइट पे होगा। जो है कौन सी डाइट इनको गर्मियों में देनी चाहिए। मैंने आपको सर्दियों की डाइट भी बताई थी कि सर्दियों में कौन सी डाइट देनी चाहिए, और आज मैं आपको जो है गर्मियों में कौन सी डाइट या फूड देना चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सो आप गर्मियों में ऐसा जो है करें, मंडे वाले दिन आप इनको मकई दे दें। मकई जिसे भुट्टा कहते हैं, मकई वो दे दें। और एक दिन छोड़ के आप इनको गंदम दे दें। पर गंदम जो है सर्दियों में ऐसे मैं देता था, जो बॉयल करके देता था। सो अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो आपने गंदम को बॉयल नहीं करना। गंदम को एक दिन पानी में रख के छोड़ देना है और दूसरे दिन इनको बजिस को देना है, ठीक है। वो दूसरे दिन तक नरम हो जाएगी। सो आप उनको दे सकते हैं दूसरे दिन, बॉयल नहीं करनी। बॉयल सर्दियों में करते हैं, गर्मियों में बॉयल नहीं करते, पानी में भिगो के एक दिन रख के दूसरे दिन देते हैं, ठीक है। सो ये आपने कर दिया। फिर एक दिन छोड़ के आपने इनको चावल देने। चावल बॉयल करके आप इनको दे दें, वो भी इनके लिए बहुत अच्छे हैं, इनकी हेल्थ में इजाफा करते हैं। सो चावल दे दें। और एक दिन फिर से छोड़ के आप इनको जो है सलाद के पत्ते दे सकते हैं, वो भी ठंडे होते हैं, ठीक है, वो दे सकते हैं आप सलाद के पत्ते। और आप इनको जो है एक दिन छोड़ के कोई फ्रूट वगैरह भी दे सकते हैं, जैसे अनार हो गया या एप्पल हो गया, वो आप दे दें, ठीक है। सो और जो है सर्दियों में मैंने आपको पालक भी बताई थी, पालक या लहसुन। सो है आपको जो है गर्मियों में पालक या लहसुन हफ्ते में नहीं देना, वो कम से कम 15 दिन में देना है, ठीक है। 15 दिन में आप दे दें तो इनके लिए सही रहेगा। अगर आपको इनको जो है हफ्ते में देंगे पालक या लहसुन वगैरह तो इनके मोशन वगैरह लग सकते हैं, गर्मियाँ भी हैं। सो इसलिए आपने ऐसा करना है, इसको जो है 15 दिन में देना है, ठीक है। पालक या लहसुन वो आप 15 दिन में दे दें, ठीक है ना। सो ये मैंने आपको बताया समर डाइट में आपने क्या करना है। पहले दिन आपने भुट्टा देना है, दूसरे दिन जो है गंदम देनी है पानी में भिगो के गंदम, तीसरे दिन जो है चावल बॉयल करके देने हैं, और चौथे दिन सलाद के पत्ते वगैरह, और पांचवें दिन जो है कोई फ्रूट दे दें। फ्रूट है या खीरा है, खीरा भी अच्छा होता है, वो आप खीरा भी दे सकते हैं, खीरा भी ठंडा है, वो काट के इनको दे दें, वो भी इनके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। सो ये मैंने आपको बताई इनकी समर डाइट। जो है मैं भी काफ़ी टाइम बाद आया हूँ घर,
सो इनके बच्चे भी निकले थे, वो माशाल्लाह वो भी बड़े हो गए हैं। ये जो आप देख रहे हैं, ये इनका बच्चा है जो बैठा है इधर, ये आप देख सकते हैं। एक ये बच्चा है और एक ये बच्चा है, और बाकी बच्चे इस थाली में, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो है फीमेल बच्चों के ऊपर बैठी है, इसने अंडे भी दिए थे, 2 बच्चे भी। अब ये उनके ऊपर बैठी है, हट नहीं रही। अगर हट जाए तो आपको दिख जाएंगे बच्चे, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ इसको हटाने की, पर ये हटे मुश्किल। ये नहीं हट रही। सो इसके 2 बच्चे हैं इसके नीचे, और अंडे भी हैं, ठीक है। इसमें भी एक बच्चा है, पर अंदर जो है अंधेरा है, इस वजह से दिख नहीं रहा, ठीक है। सो मुझे भी काफ़ी टाइम लग जाता है।